दोस्तों आज हमारे पास है होंडा सिविक 2008 मॉडल EX होंडा सिविक है। इसका कस्टमर ने अजीब मसला बताया है। उसने इंजन चेंज किया है, इसको इंजन दूसरा लगाया है। अभी इग्निशन स्विच ऑन करते हैं तो उसमें मसला आ रहा है, साउंड आ रहा है रिले का ऑन ऑफ का, और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है जैसा आप देख सकते हैं। अब इसको पूरा डायग्नोस करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या मसला आया है। इग्निशन स्विच ऑन है, रिले का साउंड आ रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। इंजन चेंज करने के बाद ये मसला कर रहा है। तो सबसे पहले अभी हम इसको चेक करते हैं कंप्यूटर से, क्योंकि इसका सिक्योरिटी का लाइट भी ऑफ हो रहा है। लेकिन मेरे को जो लग रहा है वो ग्राउंड का मसला लग रहा है। लेकिन इसको सबसे पहले चेक करते हैं। इंजन का लाइट ऑन है, सब ऑन है, मसला कहाँ पे है अभी हम इसको चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सिक्योरिटी लाइट ऑफ हो गया, इसका मतलब है सिक्योरिटी सिस्टम काम कर रहा है। इंजन का लाइट भी ऑन है। तो अच्छा, हमारे पास मैक्सी 10 ओल्ड मॉडल DS708, देखते हैं कि क्या मसला है। तो यहाँ पे इसका OBD कनेक्टर है, थोड़ा बहुत अंदर की तरफ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही हमने OBD लगाया आवाज़ बंद हो गया, निकाला चलो हो गया, स्विच ऑन करके ऑन किया, ऑफ किया, ऑन किया, फिर चालू हो गया। अभी फिर जैसे ही OBD लगाते हैं तो दोस्तों मसला यहाँ पे लग रहा है, कनेक्टर को लगाते हैं तो आवाज़ बंद हो जाता है। तो ये OBD में तो इसमें एक अजीब किस्म का मसला है। तो एक्सपीरियंस की बुनियाद पे मैं ये कह सकता हूँ कि इसका ग्राउंड में मसला है। तो ग्राउंड में मसला क्या है, क्योंकि OBD के अंदर दो ग्राउंड आता है। एक आता है 5 नंबर पिन में और एक आता है 4 नंबर पिन में। जो 4 नंबर पिन है वो गाड़ी का जो बॉडी है उसमें आता है, और जो 5 नंबर पिन है OBD में वो जो आता है इंजन के ब्लॉक के साथ आता है। तो अभी हम पूरा डायग्राम के हिसाब से पूरा इसको चेक करते हैं टेस्टर के ज़रिए। तो देखते हैं कि क्या आता है। तो जब हम ये लगाते हैं तो इसके अंदर फिर ये ग्राउंड एक हो जाता है, तो बॉडी वाला ग्राउंड उसको मिलना शुरू हो जाता है। तो जो एक ग्राउंड है, अभी हम इसको चेक करेंगे डायग्राम के ज़रिए कि कौन सा ग्राउंड है, कैसे काम करता है ये ग्राउंड। तो इस ग्राउंड का नाम क्या है, कहाँ पे इसका लोकेशन है, पूरा बताएंगे कि ये क्या तरीका है। तो हम लगाते हैं यहाँ पे पॉजिटिव, टेस्टर को पॉजिटिव पर लगाते हैं, और OBD के अंदर जो पिन नंबर 5 है उसके अंदर ग्राउंड चेक करते हैं। पिन नंबर 4 तो बॉडी का ग्राउंड है, वो तो सही है जैसे कि आप देख सकते हैं। इंजन का ग्राउंड में जो कंप्यूटर का ग्राउंड आता है सब मिक्स आता है। इंजन कंप्यूटर का ग्राउंड, ऑक्सीजन सेंसर का ग्राउंड, ये पूरा एक ही आता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये OBD है, 16 पिन है।
ये पिन नंबर 4 है, इसमें ग्राउंड बराबर आ रहा है। पिन नंबर 4 है, बराबर ग्राउंड आ रहा है। अभी पिन नंबर 5 में बराबर ग्राउंड नहीं आ रहा है, तो ये बहुत कमज़ोर ग्राउंड आ रहा है। इसमें वीक है, बिल्कुल लाइट ऑन ऑफ हो रहा है। तो अभी हम इसको डायरेक्ट ग्राउंड देते हैं और देखते हैं कि साउंड ऑफ होता है कि नहीं। तो साउंड ऑफ हो गया तो हम चेक करेंगे कि इसका ग्राउंड कहाँ पे लगा है। जैसे हम इसके साथ ग्राउंड टच करते हैं, साउंड गायब हो जाता है। तो अभी डायग्राम के हिसाब से देखते हैं। तो दोस्तों ये 16 पिन OBD का डायग्राम है। ये 16 पिन वाला OBD का कनेक्टर है। ये पिन नंबर 4 है, एक पिन नंबर 5 है, तो ये दोनों ग्राउंड है। ये पिन नंबर 5 है, ये 4 है। ये 4 जो है ये बॉडी के साथ लगा होता है ग्लो बॉक्स के पीछे। इसका जो ग्लो बॉक्स है इसके पीछे, वो दूसरा जो है वो इंजन के साथ लगा होता है। ये ग्लो बॉक्स के पीछे लगा है, ये सही है। इसी में मसला, ये सही है। मसला जो है इसी में है, 5 नंबर में। तो ये कहाँ पे लगा है? हम ये है G101 ग्राउंड, 101 इसका नाम है। तो अभी हम इसका ऑल डाटा में लोकेशन देखेंगे कि कहाँ पे ये लगा हुआ है। तो ये ऑल डाटा में इसका लोकेशन है। ये रेडिएटर के पानी का पाइप है और ये इसका बोल्ट है, 10 नंबर बोल्ट लगा हुआ है। तो ये यहाँ पे लगा हुआ है। शायद इंजन खोलने के बाद G101 इसका ग्राउंड है। तो शायद मैकेनिक ये भूल गया इंजन फिक्स करने के टाइम। तो ये इसका लोकेशन है। तो इसमें जो बोल्ट था वो नहीं लगा हुआ था। वीडियो देखने का शुक्रिया।